तो भाई ये है iQOO Neo 9 Pro जो कि हाल ही में इंडिया में लॉन्च हुआ है, जिसमें मिलती है 6.78 इंच की एक फुल HD प्लस एमोलेड डिस्प्ले विद 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ। इसके अलावा इस फोन को शक्ति प्रदान करता है स्नैपड्रैगन का 8 Zen 2 पावरफुल चिपसेट, जिसका अंतुतु स्कोर 1.7 मिलियन से भी ज्यादा आता है और इसमें अलग से Q1 गेमिंग चिप भी मिलती है, जिससे परफॉर्मेंस में तो कोई शिकायत नहीं आएगी और आपका गेम खेलने का जो मजा है वो भी डबल हो जाएगा। इसके अलावा कैमरे की बात करें तो इसमें मिलता है 50 मेगापिक्सल का बैक कैमरा और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा और 5160 mAh की बैटरी के साथ 120 वोल्ट की फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है। iQOO के इस फोन का स्टार्टिंग प्राइस है 33,000।